अस्सलामुअलैकुम, हेलो एवरीवन और मेरे तमाम देखने ही वालों को खुशामदीद एक नए और अच्छे यमी टेस्टी पिज़्ज़ा के साथ। तो ये है चिकन अफगानी पिज़्ज़ा। तो पता नहीं आपने पहले खाया है कि नहीं खाया, लेकिन ये घर में बनाया हुआ आराम से साफ सुथरा और इतनी बाहर गंदी गंदी चीज़ें बन रही होती हैं उससे बहुत अच्छा है। ओवन की ज़रूरत भी नहीं है, कुछ भी तो इसमें कोई मसला नहीं, घर में सारी मौजूद चीज़ें हैं, आप उसी से बना सकते हैं। तो इसे ट्राई करें और टेस्ट करें, लाइक करें और पार्टी करें और एंजॉय करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं और क्या क्या इंग्रेडिएंट यूज़ होते हैं।